आज हम हाइकिंग पे आए हुए हैं और अभी हम फंस चुके हैं। काफी फंसता तो नहीं कह सकते जी, थोड़ा सा मुश्किल है रास्ता। देख सकते हैं आप, यहाँ से हम आए नीचे से, उधर से ये हम ट्रेल अभी हम थोड़ा ट्रेल ऊपर जाने की कोशिश तो कर रहे हैं, मगर बाइकों की ओए खड़े हुए मजाक कर रहे हैं। मुझे पता भाई, ऐसी जगह पे ऐसे मजाक ना करो, इधर गिर विर जाओगे ना पता चलेगा। चले गाइस वापस नीचे चलते हैं। और काफी मैं कांप रहा हूँ डर से जी। ओए नीचे चलते हैं, बड़ी मुश्किल है यहाँ पे चढ़ना वैसे। और ऊपर को नीचे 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 आ जाओ आ जाओ आ जाओ। शाबाश गाइस, अब हमने इस रास्ते से नीचे चलना है और आप देख सकते हैं अगर जरा सा भी इधर उधर होए ना सीधा नीचे झाड़ियों में जाएंगे। गाइस यहाँ से मैं कूदा हूँ नीचे थोड़ा सा। कुछ नहीं आपको मैं रेकमेंड नहीं करता यहाँ पे आए। यहाँ पे बहुत दफा मैं गिर गया जी हूँ। यही एक्टिंग करो ओए। नीचे गाइस पूरी वो उधर उसमें जाके गिरेगा ये कांटे वगैरह। ओए चलते चलते ओए डर लग रहा है बड़ा। गाइस आप देख सकते हैं धूप पड़ रही थोड़ी थोड़ी। और गाइस प्रैंक हो गया क्योंकि हम अभी तो अपने घर के पास ही गाइस मजाक कर रहे थे, हम बिल्कुल अपने घर के पास ही खड़े हुए थे क्योंकि हम पागल हैं। हम अकेले 2 बच्चे जाएंगे हाइकिंग के ऊपर। तो अभी आपके साथ प्रैंक बड़े मजे का होगा। ये वीडियो अभी आने वाली, खैर अब जब तक तो आप वीडियो देख रहे हो तब तक अपलोड ही होगी। चले अभी हम घर पे खड़े अपने। तो अल्लाह हाफिज कह दिए। अल्लाह हाफिज।